आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे आप अपने फ़ोन की आवाज़ को कैसे बढ़ा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आपके फ़ोन की आवाज़ भी कम हो गई है तो आप भी अपने फ़ोन की आवाज़ को बढ़ाना चाहते हैं तो फिर आज की इस वीडियो को देखते रहिएगा। आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि आप अपने फ़ोन की आवाज़ को डबल कैसे कर सकते हैं। आपके फ़ोन की आवाज़ अगर कम हो गई तो उसको दोगुना कैसे कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उसके लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन कर लेना है। फ़ोन की सेटिंग को ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको कॉर्नर पर सर्च बार का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। सिंपली यहाँ पर आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सर्च करना है मोनो ऑडियो। सर्च करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपके सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आएगा। दोस्तों यहाँ पर आपको इस वाले ऑप्शन को ऑन कर लेना है। इस पे क्लिक कर देना है। इस पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपके सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आएगा। दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। दोस्तों यहाँ पर आपको इसको ऑन कर लेना है। इसको ऑन करने के बाद दोस्तों यहाँ से आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा साउंड का। दोस्तों सिंपली यहाँ पर आपको साउंड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। साउंड के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपके सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आएगा। दोस्तों यहाँ पर आपको इस पेज को थोड़ा ऊपर की तरफ स्क्रॉल करना है। पेज को स्क्रॉल करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा एयर कस्टमाइज साउंड इफेक्ट का। दोस्तों सिंपली यहाँ पर आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपके सामने कुछ इस प्रकार से पेज ओपन होगा। दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा एयर कस्टमाइज साउंड इफेक्ट का। दोस्तों सिंपली यहाँ पर आपको इसको ऑन कर लेना है। इसको ऑन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको 3 ऑप्शन देखने को मिल जाएँगे। 30 साल ओल्ड का, 30 से 60 साल ओल्ड का, 60 प्लस का। दोस्तों यहाँ पर आप जब 30 साल की उम्र में होते हैं तो आपके कान बिल्कुल ठीक होते हैं, तो यहाँ पर आपको साउंड कम दिया जाता है। जब 30 से 60 के बीच में पहुँचते हैं तो यहाँ पर आपको साउंड थोड़ा ज़्यादा दिया जाता है। इसी प्रकार से 60 के बाद में कम सुनाई आती है तो यहाँ पर साउंड को थोड़ा बढ़ा के दिया जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको अपनी एज के हिसाब से यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेना है। दोस्तों यहाँ पर आपके अगर फ़ोन में कम आवाज़ है तो यहाँ पर आप 60 प्लस वाला भी सेलेक्ट कर सकते हैं। 30 से 60 वाला भी सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लेना। दोस्तों यहाँ पर मैं 30 से 60 वाला सेलेक्ट कर लेता हूँ। मेरे फ़ोन की आवाज़ ठीक-ठाक हो जाएगी। दोस्तों अगर आप भी अपने फ़ोन में आवाज़ को ठीक करना चाहते हैं तो इसी प्रकार से कर सकते हैं दोस्तों।